हलो फ्रेंड्स कविता हीर और वेलकम टो माई चैनल आज हम बनाएंगे सुबा का पिक नाश्ट्य का रेसिपी सिंपल और टेस्टी मसालेदार ब्रेट उपमा तो चले शुरू करते हैं आज का रेसिपी यहां मैंने ब्रेट को दोनों साइड हलका सा टोस्ट किया हुआ है पै कराप में डालेगे एक बारी कटा हुआ हरी मल्य और अधा इंच अद्राग चौक किया हुआ हुआ है वह डाल के अच्छा से बून् देंगे इसके साथ डालेंगे एक बार भी इक recommends प्यास इसे हम डालने के बार पांचे मिनित तक अच्छा से बून्द लेंगे उसके बायर दालेंगे एक बारी कटा हुआ टमाटर इसे भी पांचे मिनिट तक बून लेने के बाद इसे कवर करके हम पकाने के लिए छोड़ देंगे गास फ्लेम को लो रखना है कवर करके पकाने से टोमाटोस जल्दी सॉप्ट हो जाता है अब देखेंगे पांचे मिनिट के बाद टोमाटोस तो अच्चे से सॉप्ट हुआ है इसे हम फेज से बून लेंगे दो सेकंड के बाद हम डालेंगे मसाला इसमें मैंने डाला है आदा टे स्पॉन हल्थी पाउडर और आदा टे स्पॉन लाल मिश पाउडर इसे अच्छे से मिलाएंगे उसके बाद हम डालेंगे दो टेबल स्पॉन करड और दई वह भी मिलाएंगे याद रहें यहां ग्यास क का फ्रेम लोवी रखना है दही के बदले एक टेबल स्पॉन निभू रस्पी डाल सकते हैं यहां मैंने एक साचेट मैगी माजिक मसाला लिया है इसे तो मसाला टीस्टी बन जाती है आप इस रेसिपी ट्राइ करते वक्त जरूर मैगी माजिक मसाला यूज करिए साथ में हम ड दालेंगे तीन टेबल स्पॉन पानी याद रहें यहां चाता पानी नहीं डालना है अधर वैस ब्रेट तो ज्यादा मैश हो जाता है एक उबालाने के बाद ब्रेट पीसेस को डाल देंगे यहां मैंने ब्रेट स्लाइस को क्यूब में कट किया हुआ है सब ब्रेट पीसेस क डालने के बाद मसाला और ब्रेट को अच्छे से मिलाएंगे मसाला ब्रेट के साथ को ठोने तक इसको मिलाना है उसके बाद हम इसको कवर करके ब्रेट मॉइस्ट होने तक हम इसको पकाएंगे ब्रेट पीसस को हलका सा मिक्स करना है दो तिन सेकिंड के बाद देख सकते हैं ब् और इसे हलका सा टॉस कर लेंगे, यहें मसालेदार ब्रेड उपमा तयार हुआ है, अब हम डालेंगे कोरियांडर लीफ्स, गार्निश कर लेंगे, और थोड़ा सा जिम मिलाएंगे, उसके बाद हम जाएंगे सर्व करने के लिए, यहें फटा फट बनाने वाली फीडबैक कमेंड बॉक्स में अपडेट करिए, और इस रेसीपी बनाने की वक्त जरूर मैगी मसाले के साथ ही बना दीजिए, और आपको यह रेसीपी अच्छी लगी तो लाइक खा बटन जरूर क्लिक करिए, और आपके फ्रेंड्स अंड रिलेटिप्स के साथ शेयर करि मिलते हैं नया रेसीपी के साथ, थैंक यू फो वाचिंग कुक अन बेक पित कविता